लहसुन डाल दो। हाँ मत वीडियो बना बेगारी वाला वीडियो। उसको चिकन दो बहुत। भात में नमक कम है तो हो जाएगा ना नहीं हो बराबर। जाएगा उसमें है ना डालना फिर ज़्यादा। हाँ ये खुशबू ना सब मिला दी कि कहीं सान के ही ना खाइएगा वही ग्रेवी में ना। लाओ हम ही सान देते, मेहनत काहे लग करेंगे।